أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ستودنتس جنريك بیچ 3 کے اسٹوڈنٹ سمیسٹر 3 کے اسٹوڈنٹ، السلام علیکم. آج جو آپ لوگوں کا ٹاپک ہے وہ ہے رینیل ایپسیز. رینیل ایپسیز کے بارے میں ہم آج ڈسکس کریں گے اور آپ لوگوں کو بتائیں گے. رینیل ایپسیز میں آپ لوگوں کا جو آبجیکٹیو ہے، ڈیفائن رینیل ایپسیز ایچیلوجیسی کیا ہے، دا فیکٹر آف رینیل ایپسیز، اس کے فیکٹرس کیا ہے رینیل ایپسیز کے، ڈسکس دا کلینیکل فیچرز، انویسٹیگیشنس اس کے ہم ڈسکس کریں گے، ڈائگنوسس ہم اس کے ڈسکس کریں گے، ٹریٹمنٹ آف رینیل ایپسیز ہم ڈسکس کریں گے، الٹرا ساؤنڈ ہم اس کو کیسے دیکھیں گے اس کو ہم ڈسکس کریں گے، کمپلیکیشن آف رینیل ایپسیز کیا کمپلیکیشن ہے، اور انفیکشن آف رینیل ایپسیز اور ان کے انفیکشن کو ہم دیکھیں گے. ابھی ہم آ جاتے ہیں اس کے ڈیفینیشنس میں. رینیل ایپسس کیا ہے؟ تو ورڈ جب ایپسس کیا آتا ہے تو ایپسس کو ہم کہتے، جس طرح اردو میں کہتے ہیں پیپ، تو رینیل ایپسس جس طرح رینیل ایپسس مینس گردے، رینیلس یعنی گردے میں پیپ بھر جانا یا ہونا، از اے کلیکشن آف پس اراؤنڈ دا کڈنی. یہاں ورڈز دیا ہوا ہے کلیکشن آف پس، یعنی کلیکشن آف پس، پس کا کلیکٹ ہونا، جمع ہونا کہاں پہ؟ اراؤنڈ کڈنی، کڈنی میں. پس از دا فارم فالوئنگ انفیکشن آف سافٹ ٹیشو اراؤنڈ کڈنی. اور پس کس فارم میں ہوتے ہیں؟ فالوئنگ انفیکشن آف سافٹ ٹیشو، وہ انفیکشن کرتے ہیں کہاں پہ؟ سافٹ ٹیشو اراؤنڈ کڈنی کے اراؤنڈ، اور انفیکشن آف پیریفیئر کڈنی ٹیشو. اور انفیکشن کہاں پہ ہوتے ہیں؟ پیریفیئر جو سائڈ پہ ہے کدھر؟ کڈنی ٹیشو. دا رینیل ایپسس ان انکامن ڈیزیز، یہاں پہ کہیں کہ رینیل ایپسس جو ہے وہ انکامن ڈیزیز ہے، یعنی کامن نہیں ہے، بہت زیادہ عام نہیں ہے. انکاز بائی ٹراما انفیکشن ایسوسیٹیڈ وتھ کڈنی اسٹون. یہاں یہ ورڈز دیا ہوا ہے کہ کاز بائی ٹراما، میجارٹی جب بھی رینیل ایپسس ہوتا ہے یا تو ٹراما سے ہوگا جو انفیکشن ہوگا، یا کڈنی اسٹون سے ہوگا. اب ٹراما کیا ہے؟ ٹراما سے کیا ہوگا؟ جب بھی کوئی زور سے ٹراما لگ جائے، کوئی گر جائے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، جو بھی ٹراما ہو جائے، تو وہاں پہ کیا ہوگا؟ جس جگہ پہ وہ ٹراما ہوگا، کڈنی پہ ہوگا، تو وہاں پہ کیا ہوگا؟ وہاں پہ بلڈ سرکولیشن کیا ہوگا، اور جو رپ وینز ہے جو کیا ہو جائے گا، وہ رپچر ہو جائے گا، جو کہ اس سے کیا ہوگا، وہاں پہ جو بلڈ سپلائی ہے وہ اس مقدار میں نہیں پہنچے گا، تو وہاں پہ پس بن جائے گا. اور کڈنی اسٹون کیا ہے؟ جب کڈنی اسٹون ہوتا ہے تو وہ کیا کر لیتے ہیں، کڈنی اسٹون جو ہے وہ تو کڈنی کے ساتھ ریلیٹڈ، یعنی وہاں پہ باڈی کے ساتھ، باڈی کے پارٹس نہیں ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ بھی ساتھ ساتھ میں کیا کر لیتے ہیں، وہ پس کر لیتا ہے. تو یہ دو مین کازز ہیں اس کا، رینیل ایپسس کا. اب ہم یہاں پہ ڈائیگرام دیا ہوا ہے کہ یہاں پہ ڈائیگرام جو دیا ہوا ہے نارمل کڈنی کا اور رینیل ایپسس. یہ نارمل کڈنی ہے جہاں پہ بلڈ سپلائی صحیح طریقے سے جاتے ہیں تو اس کا کلر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور جس میں کلر بلڈ سپلائی صحیح طریقے سے نہیں جاتے تو اس میں کیا ہوتا ہے، اس کا کلر اس طریقے سے ہے. اگر ہم ابھی اس کے اوپر ایٹیالوجی، تو اسٹریپٹوکوکس آریسس، یہاں پہ یہ آریسس کا، یہ اس میں سے تھوڑا سا اس میں مسئلہ ہے، یہ کیا کہتے ہیں ورڈس میں اسپیلنگ مسٹیک ہے، مگر یہ آپ ٹھیک کر لیں. ریلیز فرام دا ڈسٹنٹ سورسز. اب اسٹریپٹوکوکس آریسس جو ہے وہ ہمارے جس طرح سپرفیشل اسکنس پہ ہوتا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈسٹنٹ سورسز سے جو ہے یہ انفیکشن کاز کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. انجری ٹو کڈنی، کڈنی کا انجری ہونا، ای کولائی بیکٹیریا جو ہے 70% یا 90% جو ہے یہ یو ٹی آئی کو کاز کر لیتے ہیں. اب پیتھالوجیکل آف رینیل ایپسس کیا ہے؟ دا گلومیرولر ڈیزیز، جب گلومیرولر ڈیزیز ہوتی ہے تو وہ ایک ہے فیزیالوجی اور ایک ہے پیتھالوجی. پیتھالوجی جب بھی کوئی آرگن انوالو، فیزیالوجی جیسے نارمل فنکشنز ہے، ٹھیک ہے، تو پیتھالوجی ہے جب اس میں کوئی آرگنس ڈیزیز کی طرف جا رہا ہے. تو گلومیرولر ڈیزیز جب گلومیرولس کا کوئی اب نارملٹی اس میں آ جائے، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے ہے رینیل ایپسس ہو سکتا ہے. ایکیوٹ پائلونیفرائٹس، جو کم ٹائم سے اگر پائلونیفرائٹس کڈنی یا کوئی انفیکشن کڈنی میں ہو جائے. ویسکولر ڈیزیز، جب کوئی اس میں ویسلس میں، وینز میں، اس میں کوئی اب نارملٹیز آ جاتے ہیں. ایکیوٹ ٹیوبولر نیکروسس، جو ٹیوبیولس یا ٹیوبیولس ہوتے ہیں
किडनी में, उसमें भी नेक्रोसिस होना है, उसकी वजह से भी हो सकता है, किडनी स्टोन की वजह से होता है, यूरोलिथियासिस यानी जब उसमें यूरिनरी ब्लैडर्स में कोई क्या कहते हैं स्टोन या कंक्रीट डेवलप होता है या प्रोडक्ट होता है, तो उसमें भी हो सकता है किडनी स्टोन की वजह से। इंस्टेज ऑफ रिनल डिजीज, इंस्टेज ऑफ रिनल एप्स डिजीज जो है, जब किडनी लास्ट स्टेज डायलिसिस पे होता है, उसकी वजह से हो सकते हैं, और कैंसर की वजह से भी ये हो सकता है। अब यहाँ पे वर्ड्स दिया हुआ है कि काजेज ऑफ रिनल एप्सेस, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की वजह से होते हैं, इन्फेक्शन ऑफ द यूरिनरी ब्लैडर एंड यूरेथ्रा में भी स्प्रेड इन टू द किडनी काजिंग द पाइलोनेफ्राइटिस एंड द किडनी एप्सेस। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जो कहते हैं कि इन्फेक्शन जो है वो यूरिटर्स या ब्लैडर में होगा या यूरिथ्रा में होगा एंड स्प्रेड इन टू द किडनी, वो किडनी में फैल सकता है एंड काजिंग द पाइलोनेफ्राइटिस, और उसे क्या खास क्या होगा, पाइलो पाइलोनेफ्राइटिस एंड किडनी एप्सेस के बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जब ब्लड में बैक्टीरिया होना, यूरिन ट्रैक स्टोन जब यूरिन में स्टोन, किडनी इन्फ्लेमेशन और किडनी में क्या हो जाए जब इन्फ्लेमेशन होता है। अब हम आ जाते हैं रिस्क फैक्टर ऑफ रिनल एप्सेस, डायबिटी जो डायबिटीज मेलिटस का हो, प्रेगनेंसी वाला हो, एजेस पेशेंट 65 ईयर और ओवर द जब 65 ईयर से और हो, सिकल सेल डिजीज, जब सेल्स सिकल सेल डिजीज या सिकल सेल नहीं, ये होता है कि जब सेल्स अपना स्ट्रक्चर्स को चेंज करें, जिस तरह सिकल की तरफ ले जाए, जिस तरह दरांती की तरफ ले जाए, तो वहाँ पे फिर क्या होता है, वहाँ पे सेल वो जो है वो क्या कर लेते हैं, रपचर्स कर लेते हैं, वहाँ पे ब्लड जाता है, उस तरीके से नहीं जाते हैं, तो किडनी उसमें क्या होता है, उसमें भी रिनल एप्सेस की वजह से हो सकते हैं, ऑटोइम्यून डिजीज है तो उसकी वजह से भी हो सकते हैं। नेक्स्ट हम जो है क्लिनिकल फीचर्स क्या हैं, क्लिनिकल फीचर्स में जो सिम्टम्स आप देखते हैं, फीवर होगा उसको, चिल्स होगा और उनको पेन होगा, वेट लॉस होगा उसको, एक्सेसिव स्वीटिंग होगी उसको, एब्डोमिनल पेन होगा, हाइपोटेंशन में होगा और ब्लड यूरिन होगा। साइंस जो है उसके एक्सट्रीम टेंडरनेस ओवर द अफेक्टेड किडनी, एक्सट्रीम टेंडरनेस होगा कहाँ पे, ओवर द अफेक्टेड किडनी, जो किडनी क्या हो अफेक्टेड हो, तो जिस तरह आप उसको जगह किडनी को अगर अफेक्टेड है, आप जो उस किडनी को देखते हो उसको आप टच कर लेते हो, वो एक्सट्रीम टर्न बहुत ज़्यादा पेन होगा जिस जगह पे दर्द होगा। नेक्स्ट स्लाइड में अगर हम जाते हैं डायग्नोसिस, डायग्नोसिस में अगर आप देखते हैं यूरिन एग्जामिनेशन, हेमेचोरिया, ब्लड एंड यूरिन, अगर आप उसमें देखते हैं कि यूरिन एग्जामिनेशन करते हैं, हेमेचोरिया, प्रोटीन एंड यूरिन जब उसमें होते हैं, ब्लड एग्जामिनेशन में आप देखते हैं होमोग्लोबिन डिक्रीज, होमोग्लोबिन एंड द साइन ऑफ एनीमा, जब होमो एच बी का लेवल कम हो तो आप उस साइन ऑफ ये डिक्रीज होते हैं, तो साइन आप देखते हैं कि एनीमा है, इसको इंक्रीज द वाइट ब्लड सेल काउंट, इंक्रीज होगा डब्ल्यू बी सी, उसमें ब्लड कल्चर आप उसमें देखते हैं। एक्सरे फाइंडिंग में आप कहते हैं रेडियो रेडियोपिक शेडोज ऑब्जर्व अराउंड एट एप्सलर, और यहाँ पे आप जब एक्सरे देखते हैं तो उसमें आपको वाइटेस्ट रेडियोपिक ये शेडो आपको नजर आएगी, जिस तरह वाइटेस्ट ऑब्जर्व अराउंड एप्सिस, वहाँ पे जो एप्सिस होगा वो क्या होगा, लार्ज होगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम जाते हैं अल्ट्रासाउंड में, हम क्या देखते हैं अल्ट्रासाउंड में, किडनी एप्सिस ऑब्जर्व अराउंड किडनी डायग्नोस फाइंडिंग द लार्ज पेरिफेरल एप्सिस, अगर आप उस अल्ट्रासाउंड में देखेंगे किडनी एप्सिस जब होगा तो आप ऑब्जर्व अराउंड किडनी, किडनी के अराउंड डायग्नोस्टिक फाइंडिंग इन लार्ज पेरिनियस एप्सिस, पेरिनियस मीन्स अराउंड द किडनी, आप जब उसमें देखेंगे तो क्या होगा वहाँ पे एप्सिस आपको नजर आए, साइज ऑफ किडनी एनलार्ज होगा, सजेशन पॉसिबल रिनल एप्सिस, ये आपको सजेस्टेंट हो सकते हैं, पॉसिबल हो सकता है कि रिनल एप्सिस है। सी टी स्कैन एंड एम आर आई, सी टी एम आर आई डिफरेंशिएट इंट्रा रिनियस इनसाइड किडनी एंड एक्स्ट्रा इनसाइड, आप किडनी में इसमें देख सकते हैं और एक्स्ट्रा रिन आउटसाइड आप किडनी में एप्सिस देख सकते हैं, किस चीज़ में, सी टी स्कैन और एम आर आई में। इन्वेस्टिगेशन में अगर हम देखते हैं ब्लड जो है वो एलिवेटेड होगा, डब्ल्यू बी सी का अकाउंट वो ज़्यादा होगा, यूरिन यूजुअली नेगेटिव एंड अर्ली स्टेज, यूरिन जो है वो क्या होगा नेगेटिव अर्ली स्टेज, पस सेल एंड बैक्टीरिया एंड एप्सिस आर रप्चर इन टू द रिनियल पल्विस, पल्स जो है आप सेल्स में बैक्टीरिया जो है वो आप एप्सिस रप्चर होगा आप देखेंगे जो रिनियल पल्विस है। एक्सरे इन लार्ज किडनी, एक्सरे में आप देखिए यहाँ पे आपको वर्ड दिया हुआ है आई वी यू, आई वी यू का मतलब यहाँ पे अगर आप देखते हैं कि आई वी यू से हम क्या मतलब लेते हैं और आई वी यू क्या है,
ये आप अगर आपको समझना चाहते हैं तो आई वी यू, यहाँ पे आई वी यू का मतलब है एंट्रावेनियस यूरोग्राम्स। जी टेस्ट किस चीज़ से करते हैं? जी टेस्ट करते हैं इसमें हम देखते हैं कि डेट लुक एट द होल ऑफ यूरिनरी सिस्टम, इसमें हम होल यूरिनरी सिस्टम को देखते हैं कि इसमें कोई क्या मसला है। तो यहाँ पे इसको एंट्रावेनियस यूरोग्राम्स। और नेक्स्ट स्लाइड पे अगर हम जाएं तो ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट में हम क्या देखते हैं? एंटीबायोटिक्स देखते हैं, ओरल्स देते हैं, इंट्रावीनियस देते हैं, नेफ्रेक्टोमी हम करवाते हैं, नेफ्रॉन रिमूव करना, हाइपोटेंशन के लिए हम एसी इनहिबिटर्स देते हैं, एनसीए ही इनहिबिटर्स। आप लोगों ने फार्माकोलॉजी में अच्छी तरीके से पढ़ा है, थोड़ा सा रिव्यू कर लो देख लें। डायबिटीज़ को हम मेटफॉर्मिन देते हैं, इंसुलिन देते हैं, परक्यूटेनियस ड्रेनेज जो है एब्सेस ड्रेन फ्रॉम आउटसाइड द कैथेटर एंड लेफ्ट फ्रॉम द कंटिन्यूस ड्रेन एंड डेली इंजेक्शन ऑफ एंटीबायोटिक। जिस तरह परक्यूटेनियस ड्रेनेज है वो जिस तरह हम एब्सेस को ड्रेन करते हैं आउटसाइड द कैथेटर्स, जिस तरह सुप्राफ्यूबिक्स एरियाज पे अगर उस पर आप नीडल्स इंसर्ट करते हैं उसके जरिए आप जो ड्रेनेज करते हैं उसको परक्यूटेनियस ड्रेनेज कहते हैं, डेली इंजेक्शन एंटीबायोटिक उसमें भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पे हम जाते हैं, यहाँ पे वर्ड्स दिया हुआ है कि एम्फिसेमेटियस या एम्फिसेमेटियस पाइलोनेफ्राइटिस। ये क्या है? जिस तरह एम्फिसीमिया या एम्फिसेमेटियस, एम्फिसेमेटियस एम्फिसीमिया का वर्ड आपको आता है, जिस तरह वो कहते हैं कि जिस तरह आपकी किडनी है उसमें क्या है, आपके किडनी में अगर आप देखते हैं आपका पेरेनकाइमा है, पेरेनकाइमा आपको क्या हो जाता है वहाँ पे ईयर्स जो है वो जमा हो जाते हैं, और वहाँ पे क्या हो जाता है जब ईयर्स होते हैं तो ब्लड सप्लाई वहाँ पे नहीं जाती है, तो वहाँ पे क्या होता है पेरेनकाइमा का, वहाँ पे नेक्रोसिस हो जाती है सेल्स का। तो ये किस एम्फिसेमेटियस पाइलोनेफ्राइटिस इज अ सीरियस कॉम्प्लिकेशन दैट इज रैपिड डिटोरेशन ऑफ द जनरल कंडीशन एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ किडनी टिश्यू। और ये रैपिड जल्दी जनरल कंडीशन में क्या कर लेते हैं, डिस्ट्रक्शन करते हैं किस चीज़ का, किडनी टिश्यू का। कॉम्प्लिकेशन इज ऑब्जर्व इन डायबिटिक पेशेंट ओनली, और ये कॉम्प्लिकेशन ज़्यादातर किस में होंगे, डायबिटिक पेशेंट में। अब यहाँ पे किडनी फेलियर्स जो आप देखते हैं, किडनी फेलियर्स में किडनी इन्फेक्शन कैन काज सीवियर किडनी, किडनी इन्फेक्शन जो है वो काज कैन काज कर लेते सीवियर किडनी डे डेमेज द रिजल्ट इन किडनी फेलियर, और किडनी फेलियर में ले जा सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में अगर आप देखते हैं द नर्सिंग इंटरवेंशंस, आपको मेंटेन करना है टीपीआर, टेम्परेचर पल्स रेस्पिरेटरी रेट, और यहाँ पे आपको देखते हैं मॉनिटर आईओ चार्ट। आईओ चार्ट मीन्स जब आप इनटेक और आउटपुट उसमें देखते हैं कि कितना यूनिट वो पास कर लेते हैं और कितना वो इनटेक लेते हैं। फ्रीक्वेंटली चेंज ड्रेसिंग, आपको फ्रीक्वेंटली उनका ड्रेस चेंज करना है, और मॉनिटर ऑफ सेप्सिस, और आपको उनको सेप्सिस को देखना है। लास्ट में थैंक यू, एनी कोई क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन आप लोग इसका मतलब कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे डायरेक्ट भी पूछ सकते हो, फ़ोन पे भी पूछ सकते हो, व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हो। और रीनियल एब्सेस का जो आज आपका टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है, इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पे इंशाल्लाह ताला हम कल जाएंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।